सबसे पहले आप बाइक की आवाज़ सुने। आवाज़ सुन रहे हैं आप, कितनी ज़्यादा बुरी ये आवाज़ है। अब मैं आपको बताता हूँ कि आवाज़ आ किस चीज़ की रही है। इस मसले के लिए मैकेनिक ने भाई को बोला कि आपकी बाइक का इंजन खोलना पड़ेगा, लेकिन मैं आपको बताता हूँ कि कैसे छोटा सा मसला और ये आवाज़ बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। तो दोस्तों हमने जो है इसको ओपन कर लिया मैग्नेट को। अब हो क्या रहा था ये देखिए आप कोयल की हालत, ये देखें। ये मैं आपको बाहर निकाल के दिखाता हूँ। ये देखे सारी जो रगड़ लगी हुई है। ये कोयल जो है यहाँ पे ढीली थी। मैकेनिक ने भाई को बोला था आपकी बाइक के इंजन का काम होने वाला है। ये देखे, कैमरा में जूम करे तो ये देखे ये अंदर है ढीली। अब ये मैग्नेट के अंदर भी टकरा रही थी, आप वाज़ह देखे। यही वजह थी कि बाइक आवाज कर रही थी। अब अगर ये मैकेनिक खोल देता तो भाई के हजारों रुपए लग जाने थे। वीडियो को काइंडली जरूर शेयर कर दीजिएगा। अब मैं अब इसका सोल्यूशन बताता हूँ। अब अगर हम कोयल इसका कड़ा न्यू डालें तो फिर जाके मसले का हल होगा, लेकिन हमने अब इस पे भी एक जुगाड़ लगाना है। इंशाल्लाह जुगाड़ भी हम कारआमद लगाएंगे। इससे इंशाल्लाह बाइक बिल्कुल आवाज भी ठीक हो जाएगी और बाइक का काम देर बाद चलेगा। वीडियो में आपने बने रहना, वीडियो अभी छोड़ के नहीं जानी। ये छोटी छोटी चीजें मैंने सारी आपको सिखानी। ये जो कोने बने हुए हमने हथौड़ी की मदद से हल्का हल्का इनको दबा देना नीचे। ये आपने दोस्तों मैकेनिक से करवा लेना। अगर आपका मैकेनिक बोले कि सर्किट कोयल न्यू डलेगी तो आपने ये चीजें जो है पहले करके देखनी। फिर कुछ बातें होती जहाँ पे जाके बंदे को न्यू लगानी पड़ी जाती। तो हमने ये एक पुराना गैसकेट ले लिया। इससे हमने लोहे वाली पट्टी को निकाल लेना है और इसको हमने डबल करके पैकिंग का काम कराना है इसके अंदर। ये देखिए हमने डबल करके रख दिए। ये अब हम इसके नीचे रखेंगे, ये देखें, और ऊपर से हम लगाएंगे कोयल।